नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है अनबॉक्सिंग आयुर्वेदा इस यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम डॉक्टर चंद्रमणि, शतायु अग्निकर्म सेंटर की ओर से आज का आपका होस्ट और दोस्त आपका स्वागत करता हूँ इस यूट्यूब चैनल की नई सीरीज के पहले वीडियो में, जहां हम आयुर्वेदिक और होम्योपैथिक मेडिसिन्स का रिव्यू करेंगे और आपको सही जानकारी देंगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक जरूरी सूचना। इस वीडियो में दी गई जानकारी पेशेवर चिकित्सा सलाह, निदान या उपचार का विकल्प नहीं है। इस वीडियो में शामिल पाठ, ग्राफिक्स, चित्र और जानकारी सहित सभी सामग्री केवल सामान्य सूचना उद्देश्य के लिए दी गई है और यह आपके अपने डॉक्टर के साथ परामर्श का स्थान नहीं लेती है। कृपया अपने डॉक्टर एवं विशेषज्ञ की राय अवश्य लें। आज का अनबॉक्सिंग आयुर्वेदा का पहला मेडिसिन है अगस्त्य रसायन। ये कुछ इस तरह के पैकेजिंग में मिलता है और इसे अगस्ती हरित की रसायन यह नाम से भी जाना जाता है। इसका संदर्भ जो है अष्टांग हृदय के चिकित्सा स्थान में कास चिकित्सा में मिलता है। यह जो रसायन है इसकी मैन्युफैक्चरिंग बहुत ज़्यादा कंपनियां नहीं करती है। अगस्त्य रसायन नाम का जो स्पेसिफिक जो प्रोडक्ट है, ये जो हमारे पास अभी है रिव्यू करने के लिए, ये एक केरला बेस्ड कंपनी है, मेडिसिन कंपनी है, जिसका नाम है आर्य वैद्यशाला और ये बेसिकली बेस्ड है कोटक्कल, केरला से। प्लास्टिक के जार में दो तरह के वेरिएंट्स इसके मिलते हैं। एक जो है 200 ग्राम का जार मिलता है और एक जो है इसका आधा किलो मतलब 500 ग्राम का एक और वेरिएंट इसका मिलता है। इसकी पैकेजिंग जो है वो कम्प्लीटली प्लास्टिक पैकेजिंग है और जैसे अगर हम इसको खोलते हैं तो यहाँ पे जो है कंपनी का सील लगा हुआ है, यानी ये जेन्युइन प्रोडक्ट है। इंग्रेडिएंट्स के सेक्शन में कभी देखा जाए तो इसमें सभी के सभी जो है आयुर्वेदिक औषधियाँ है। ये सब ड्रग्स जो है डिराइव किए गए हैं इसके ओरिजिनल फॉर्म में। इसमें अगर यहाँ से पढ़ा जाए तो बिल्व है, इसमें माक्षिक मतलब हनी जिसको बोलते हैं वो है, कोक्षूर है, बृहति है, कृष्णपर्णी, शालपर्णी, अग्निमंथ, बला और अपामार्ग, पिंपड़ी मूल, चित्रक और पुष्कर मूल है और पिंपड़ी और हरित की है। तो ये जो सभी ड्रग्स इसमें है ये सभी एक तरह के मसाले हैं और जाहिर सी बात है इसका टेस्ट जो है थोड़ा सा तीखा होने वाला है। पिंपड़ी मूल जो होता है वो टेस्ट के लिए तीखा है और जो हरित की पिंपड़ी है ये भी टेस्ट में थोड़ा सा तीखा लगता है। इसके कंजम्पशन से मिलने वाले जो लाभ है उसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो है श्वसन जन्य रोग। जिन व्यक्तियों को दम लगना या सांस फूलना, कास की बीमारी मतलब बारंबार सूखी खांसी या गीली खांसी होती रहती है या जिनको बार बार जुकाम होते रहता है, श्वसन रोग से संबंधित जितने भी व्याधियां हैं वो सभी व्याधियों में ये जो है रसायन के तौर पे काम करता है। इसके अलावा यह रसायन होने के कारण आयु स्थापना मतलब आयु को बढ़ाता है, वयोस्थापना जैसे कि झुर्रियाँ कम करता है, मतलब इंसान की उम्र जो है वो दुगनी हो जाती है, वो जवान हो जाता है। एक 10 साल के उम्र के आगे के जितने भी व्यक्ति हैं वह सब इसे कंज्यूम कर सकते हैं। इसका स्पेसिफाइड आयुर्वेदिक रेफरेंस कहीं नहीं मिलता है कि कितने उम्र के लोगों को इसे देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। स्पेसिफिकली रात को सोने से पहले 1 चम्मच इसे खाया जाना चाहिए। कोई वैद्य इसे दूध के साथ भी लेने की सलाह दे सकते हैं। इसकी टेस्ट जो है थोड़ी सी तीखी है। जैसे अगर हम इसके इंग्रेडिएंट पढ़े तो इनमें जो भी आयुर्वेदिक कंटेंट है यह सब टेस्ट में तीखा है। तो स्टार्टिंग में थोड़ा तीखा लगता है, बाद में थोड़ी सी मिठास इसमें आ जाती है। जैसे अभी मेरे पास एक और है जो अभी मैं फ़िलहाल कंज्यूम कर रहा हूँ, तो इसका टेस्ट थोड़ा अच्छा है। और खाने के बाद में जो है वो जो अपनी टंग है, जीवा है, इसके ऊपर एक लेयर बनाती है और थोड़ा-सा खुरदुरा बनाती है। तो वो जो है थोड़ा-सा तीखापन ज़्यादा महसूस होता है और इसका जो स्मेल है वह बिल्कुल च्यवनप्राश के जैसा आता है। तो ये अलग कुछ नहीं है, एक तरीके का च्यवनप्राश ही है। इसके कंजम्पशन से अभी तक कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो नोटिस नहीं किए गए हैं। ज़्यादा मात्रा में कभी इसको खाया जाए 2 या 3 चम्मच से ऊपर तो एसिडिटी होने की संभावना है या फिर शौचालय में जो है जलन होने की संभावना हो सकती है। कीमत की बात की जाए तो 200 ग्राम का यह पैकेट जो है वो 100 रुपये में मिलता है। अगर इसका बड़ा भाई जो है 500 ग्राम लगभग 200 रुपये का मिलता है। इसे आप अपने नज़दीकी आयुर्वेद स्टोर से या फार्मेसी से खरीद सकते हैं या फिर इनकी जो वेबसाइट है www.ayurveda
आर्यवैद्यशाला.com, यहाँ से भी आप इसे खरीद सकते हैं, या फिर टाटा 1mg का जो एप्लीकेशन है वहाँ से भी आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं, और कौन कौन से आयुर्वेदिक या होम्योपैथिक मेडिसिन्स का आप रिव्यू देखना पसंद करेंगे इसके बारे में कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, अपना ख्याल रखिए।